ओह वाह, ये देखिए जेसीबी कितनी प्यारी लग रही है ना। ओ इसको ऐसे देखो घुमाते हैं, फिर इसको ऐसे चलाते हैं, फिर इसके बाद ये ऐसे चलती है जा जा जा। ये देखो फिर इसमें से मिट्टी की खुदाई करते हैं, ऐसे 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 इधर से भी करते हैं ना। हाँ ये देखो यहाँ से ऐसे करते हैं खुदाई, ये देखो। ओ ये ऐसे इसमें, ओ वाह, ये क्या डंपर आ गया। ये तो बहुत ही प्यारा, इसमें से मिट्टी खुद कर ऐसे खुद कर इसमें से डाल देंगे। वाह देखो कितना बड़ा डंपर है ना। हाँ ओ वाह, ये देखो इसको इसको इसमें लाद लेते हैं। ये देखो वाह, ये तो इतना हो गया। अब देखो क्या मिलता। ओ वाह, ये क्या, ये तो एरोप्लेन मिल गई। इसको यहाँ लाद लेते हैं। ये देखो वाह, अब देखो अब क्या मिलता है। अब चलो चले चलते चलते हैं, जो जो सामान मिलता जाएगा उसको लेते जाएंगे। ओहो वाह, एक और डंपर। वाह इसमें क्या, ये तो दिल रखा हुआ है इस डंपर में। देखो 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 कितना प्यारा लग रहा है ना ये डंपर, इसमें तो दिल रखा हुआ है। वाह ये क्या, देखो इसके आगे ये क्या, ये एक डॉल है। डॉल में तो ट्रैक्टर में ये है, ट्रैक्टर में डॉल बैठी हुई, इसको इसमें लाद लेते हैं। चलो ओहो, ये तो गिरा जा रहा। वाह देखो अब कितना प्यारा लग रहा है ना। देखो एक ट्रैक्टर एक डंपर, इतने सारे खिलौने। अब चलो इनको और आगे ले चलते हैं, इसको यहाँ सुला देते हैं, सो जाओ तुम। हाँ हाँ ये देखो, अब इसको, ओ ये तो गिर गई, इसको ऐसे सुला देते हैं। चलो और आगे चलते हैं। अब देखो क्या मिलता। ओहो वाह, ये क्या, ये तो पुलिस वाली गाड़ी है, इसमें एक डॉल बैठी हुई है। देखो ये, ओहो वाह, देखो देखो पुलिस वाली गाड़ी में। चलो इसको इसमें, ओ वाह, इसके आगे क्या, एक और पुलिस वाली गाड़ी। ये देखो तो दो दो पुलिस वाली गाड़ी हो गई। अब इसके आगे देखते हैं क्या है। ओहो वाह, ये देखो ये तो एक एम्बुलेंस है, इसको इसमें लाद लेते हैं ना। हाँ ये देखो, ओहो ये तो गिर रहा है, देखो ये लद गया है। अब देखो कितना प्यारा लग रहा ना। हाँ बहुत ही प्यारा लग रहा है। हो ये देखो कितने प्यारे प्यारे खिलौने हैं ना। अब देखो कितना प्यारा लग रहा। ओ हो वाह, इतने ढेर सारे खिलौने। देखो देखो बहुत ही प्यारा लग रहा ना। ओ हो वाह, देखो दो दो पुलिस वाली गाड़ी है यहाँ, दो दो पुलिस वाली गाड़ी, एक एम्बुलेंस, इसमें देखो एक बड़ा वाला ट्रक। वाह ट्रैक्टर इसमें, फिर इसके बाद डॉल है एक, देखो इसमें बड़ा वाला डंपर है। वाह जेसीबी, ओहो ये देखो एरोप्लेन, इतने ढेर सारे खिलौने, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं ना।